जब चढ़ाई पे गाड़ी जा रही होती है और मिसिंग आ जाती है, स्पार्किंग की साउंड आता है, वो स्पार्किंग कहाँ से आती है? तो स्पार्किंग आपकी आती है इस प्लग वायर के अंदर से। आपको मैं चेक कराता हूँ। ये स्पार्किंग जब भी आएगी आपकी गाड़ी में स्लीड के अंदर या वहाँ पर, तो गाड़ी में मिसिंग आएगी, नॉकिंग आएगी, काफ़ी सारे मसले आएंगे और गाड़ी की फ्यूल भी ज़्यादा लेगी। तो दोस्तों, अगर आपकी गाड़ी की भी स्पार्किंग आ रही लीडों से, तो उसकी प्लग वायर चेंज करें ताकि आपकी गाड़ी का मसला हल हो।